तो हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस उम्मीद होगा कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme Narzo 50A मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। गाइस यदि आपका 50 हो चाहे 50i कोई भी हो, बस आप नार्जो का फ़ोन यूज करते हैं तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। मैं आपको इस वीडियो में आपके फ़ोन के कुछ ऐसे सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ जिसको करने के बाद आपका आवाज़ 2 गुना फास्ट हो जाएगा। कितना भी स्लो वॉल्यूम हो, चाहे आपका फ़ोन कितना भी पुराना हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में। तो चलिए मोबाइल के सेटिंग में आ जाते हैं। मोबाइल के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको सर्च में यहाँ पर आना है। यहाँ पर आपको मोनो ऑडियो सर्च करना है। चलिए उसके बाद यहाँ पर आपको आना है। उसके बाद आपको मोनो ऑडियो दिखाई दे रहा होगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा तो इसे आपको ऑन कर लेना। मोनो ऑडियो को ऑन कर लेंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यह Realme Narzo 50A 50i 50 फ़ोन में होता है। तो अब आपको बैक आना है। इसको करने के बाद और अब आपको आना है साउंड एंड वाइब्रेशन में। तो चलिए साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पर मीडिया को आपको फुल कर देना है। उसके बाद रियल साउंड टेक्नोलॉजी होता है। यहाँ पर आपको रियल HD साउंड को ऑन कर लेना। उसके बाद स्मार्ट मूवी गेम म्यूजिक, यहाँ पर आपको स्मार्ट पर नॉर्मल रख सकते हैं अगर कोई आपको प्रॉब्लम नहीं है तो। नहीं तो आप मूवी देख रहे हैं, मूवी की आवाज़ क्लियर कर सकते हैं मूवी पर करके। यहाँ पर गेम खेल रहे हैं, गेम पर कर सकते हैं। म्यूजिक सुन रहे हैं तो म्यूजिक पर कर सकते हैं। और नहीं तो नॉर्मल आप स्मार्ट पर रख देंगे तो आपका आवाज़ क्लियर रहेगा, लेकिन आपको रियल HD साउंड को ऑन कर लेना है। तो अब आपको बैक आना है। देन अब आपको आना अपने फ़ोन के एडिशनल सेटिंग में। यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन होता है नीचे। यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन में आने के बाद नीचे स्लाइड करके नीचे आना है। ये आप देख सकते हैं इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम दिया होगा। यह सेटिंग आपके एंड्रॉयड फ़ोन में बंद होगा। मैंने इसे ऑन किया हूँ तो आपको भी ऑन कर लेना है। ऑन कर लेंगे तो आपका आवाज़ 100% सॉल्व हो जाएगा। आपका जो भी वॉल्यूम इशू होगा फिक्स हो जाएगा। तो इसे आपको कर देना है। तो गाइस ये आपको तीनों सेटिंग कर देना है। उसके बाद आपका Realme Narzo 50A हो चाहे 50i चाहे 50 फ़ोन हो, आपका आवाज़ ठीक हो जाएगा। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।